हेलो एवरीवन। जैसा कि आपको पता है सर्दियां आ गई हैं। हमारे और आपके शैतान नन्हे मुन्ने जो हैं वो स्कूल जाते हैं और बीमार होके आते हैं। बाहर का पानी पिएंगे और सर्दियों में उनकी इम्यूनिटी कम हो जाती है। तो मैं आज आपको एक हल्का सा और बहुत ही फ़ायदेमंद घरेलू नुस्खा बताऊंगी जिससे कि वो कभी बीमार नहीं होंगे, उनके इम्यूनिटी कभी कम नहीं होगी। तो इसके लिए हमें क्या चाहिए? बच्चों की वाटर बॉटल, पानी जिसमें वो लेके जाते हैं, और एक लीफ तुलसी की और एक लीफ पुदीने की। तो फ्रेंड्स, आपने क्या करना है, डेली जब भी आप उनको पानी भेजती हैं तो उसमें एक तुलसी का पत्ता और एक पुदीने का पत्ता डालें और बॉटल को बंद कर दें और ये उनके बैग में आप डाल दें। तो जब भी आपके बच्चे पानी पिएंगे तो उसमें तुलसी का और पुदीने का पूरा फ्लेवर आ चुका होगा और आपके बच्चे के अंदर धीरे धीरे ये चीज़ें अपना असर दिखाएंगी और उनकी इम्यूनिटी पावर भी बढ़ेगी और उनको जो वायरल डिजीजेज होती हैं सर्दियों की वो उनको नहीं पकड़ेंगी। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें और सब्सक्राइब भी करें। थैंक यू।